ये तोता माँ बनने वाली होती है, इसलिए अपनी सारे साथियों को छोड़कर चली जाती है एक सुरक्षित जगह ढूंढने जहाँ पर वो अंडा दे सके। लेकिन तोता को कहीं पर भी जगह नहीं मिलती। थक हार कर तोता एक दादी के पास आती है और उससे मदद मांगती है, लेकिन दादी के पास भी उतना सुरक्षा जगह नहीं होता कि वो तोता को अच्छे से रख पाए। इसलिए दादी और तोता निकल जाते हैं कहीं अच्छी जगह की तलाश में। फिर अचानक तोता पेट दर्द के कारण जमीन में गिर जाती है। दादी माँ कुछ समझ पाती उससे पहले ही दादी को एक पुराना रिक्शा दिख जाती है। फिर जल्दी से तोता को उस रिक्शा में उठा लेती है और दादी रिक्शा को रफ्तार से चलाने लगती है। फिर दादी माँ तोता को एक सुरक्षित जगह में लेकर आती है और तोता वहाँ पर ही अंडा देती है। फिर अंडों से छोटे छोटे बच्चे निकलते हैं। तोता बहुत खुश होती है, लेकिन दादी माँ रोने लगी क्योंकि किसी ने भी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट में प्यारा सा दिल नहीं भेजा।